20 रुपए में इतने बड़े साइज का पराठा, और लोग ना 30 रुपए का देते हैं, साइज भी छोटा होता है। और ट्रक यूनियन में ना ये सुबह का माहौल है, रड़ा हुआ गोल्डन कलर का पराठा है ना, शानदार। क्यों आ रहा है ना मुंह में पानी देख के? तो ऐसे पराठे खाने हैं तो प्रदीप जी को देख लो। ये मैं सुबह के टाइम आ गया हूँ, नहीं तो यहाँ काफी रश होता है। पराठा के साथ चाय पियोगे ना तो उसका टेस्ट अलग आएगा। तो ये दिए जी चाय साथ में। अगर आपको बिल्कुल पुराना ओल्ड वाइब चाहिए तो यहाँ भी खा सकते हैं। हेलो गाइस, पटियाला में मैं आज आपको लेके आया हूँ ट्रक यूनियन के पास। और ट्रक यूनियन में ना ये सुबह का माहौल है, ठीक है। और ये पेड़ों का है, और यहाँ पे ना एक प्रदीप जी हैं जो चाय और परोठा देते हैं, और आज भी वो 20 रुपए में देते हैं। तो आइए उनसे मिलते हैं, देखते हैं कि उनके परोठों में ऐसा क्या है कि लोग कहते हैं उनके परोठे बहुत ही बढ़िया होते हैं। हाँ, ये जो मतलब हाई फाई लोग हैं उनके लिए जगह तो नहीं है, पर ये ट्रक यूनियन में सबकी फेवरेट जगह है। ये छोटी सी जगह है बट बहुत ही शानदार। यहाँ का माहौल एकदम बढ़िया है। ये बड़ा सा टेबल रखा हुआ है, और ये देखिए यहाँ पे अभी थोड़ी देर पहले कैट वगैरह बैठी थी, अभी आएगी तो मैं दिखाऊंगा। ये देखिए ये, और ये पीछे है ना, आपको दिखाता हूँ। ये मैं सुबह के टाइम आ गया हूँ, नहीं तो यहाँ काफ़ी रश होता है। ये देखिए ये पुरानी सी जगह है। तो इसके बिल्कुल सामने है प्रदीप जी, इनसे मिलते हैं। प्रदीप जी कहते हैं शूट बाद में करना, पहले चाय। तो मैं ये चाय पी के, उसको कुछ नहीं कह रही है ना, और सुंदर कितनी है। और ये ना यहीं पे रहते हैं, ये पहले उधर बैठी थी, उसके बाद इस साइड आ गई। ये देखिए ये चाय, और चाय तो कहते हैं इनकी इतनी बढ़िया ना, मैंने अभी थोड़ी देर पहले पी भी है। एकदम बढ़िया ढंग से बनाते हैं, एकदम बढ़िया। और आपको मालूम है जो ड्राइवर लोगों को पसंद आती है वो चाय होती भी कैसी होगी, एकदम कड़क चाय और एकदम शानदार। ये और सबसे बड़ी बात ये ना पीतल के पतीले में बनाते हैं, जिससे ना चाय का टेस्ट अलग ही आता है। ये ऐसे ही पैकिंग भी चलती रहती है इनकी, यहाँ भी पीनी है जिसने वो भी चलती रहती है। ये देखिए साथ के साथ ऑर्डर चलते रहते हैं। अरे वाह, नमस्कार प्रदीप भाई। नमस्कार सर। सर आप ही का नाम है ना जी प्रदीप? जी, मैंने जी, बोल तो हमारा दिया। नाम- अच्छा, जी अच्छा। हमारा नाम ही प्रदीप है। अच्छा सर, ऐसा क्या जादू डाल रखा है कि लोग ना दीवाने कर रखे हैं आपने पूरे ट्रक यूनियन के? सर जादू क्या है, बस हाथ की कला अपनी अपनी। जी हाँ। बस लोग प्यार से, जो एक बार खाता है दूसरी बार जरूर पक्का यहाँ खा के जाता है। अरे वाह जी वाह। प्रदीप जी आपको कितनी देर होगी यहाँ? सर चाचा तो हमारे बहुत पहले से रहते थे, मैं कंटिन्यू यहाँ से 2020 से हूँ। अच्छा, इसका मतलब ये जगह उससे भी पहले की हाँ, है? उससे पहले इसलिए। अच्छा जो चाचा रहते थे वो हाँ। लगभग उनको ये दुकान में 15-16 साल हो गए। अच्छा, हाँ तो लेकिन परोठे ही बनाते हैं? हाँ, चाय परोठे ही चलते थे। चाय और परोठा। और परोठे का प्राइस क्या रखा हुआ है? परोठे की प्राइस है 20 रुपये। 20 रुपए में एक? जी, साथ में चटनी अचार तो सब्जी, एक परोठे के साथ सब्जी भी, अचार भी, और चटनी भी। चटनी भी, सिर्फ 20 रुपए में? जी सर। सर वहाँ बाहर ना कहीं रेडियो पे या कार्ट पे कहीं भी खाएंगे 30 रुपए से नीचे कहीं परोठा नहीं मिलता। जी सर, लेकिन हमारा एरिया ऐसे है, ड्राइवर है, हम सबके बारे में सोचते हैं। ड्राइवर एक ही, फिर उसी हिसाब से करना होता है एडजस्टमेंट। ओके, तो आपका टाइमिंग क्या रखा हुआ है आपने? टाइमिंग सर सुबह 5 बजे से शाम को 6 बजे तक चलता है। परोठा का टाइम है 5:30 से लगभग 4 बजे तक। अच्छा। चाय हमारी 5 बजे से लेके 6 बजे तक शाम तक चलती है, 6 साढ़े 6 समथिंग। अच्छा, परोठे और सब्जी होती है या रोटी भी होती है? नहीं सर, रोटी हमारी बाहर ढाबा, पंजाबी ढाबा के नाम से रोड के अच्छा। किनारे, वहाँ हमारे रोटी का काम है, और यहाँ चाय परोठे का काम है। अच्छा अच्छा गाइस, आपको उन ढाबे पे भी दिखाऊंगा, जल्दी से लेके चलूंगा। तो सर ये दिखाएंगे आपके पास? जी अच्छा ये आटा जी, ये गूंद के रखा हुआ है, और एकदम ये ढक ढक के मसाले रखा होते हुआ हैं है। सर। ये मसाला, जी। अच्छा इसमें क्या क्या डाला हुआ है? इसमें सर अभी तो प्याज मिर्च नहीं कटा हुआ है, आप अच्छा। अभी इसमें प्याज मिर्च धनिया सब कुछ डलेगा। अच्छा, अभी थोड़ी देर में हाँ, डालेंगे। अभी ठीक है, डलेगा। तो मैं ये डालते हैं तो दिखाता हूँ आपको। तो सर एक वो यहाँ की कोई छुट्टी वगैरह भी करते हो? नहीं सर, हमारी कोई छुट्टी नहीं होती। कोई छुट्टी नहीं? कोई छुट्टी नहीं अच्छा होती। सर, एक यहाँ का एड्रेस तो बताएंगे क्या है, ये कौन सी सर जगह? ये एरिया हमारा है राजपुरा रोड, ट्रक यूनियन पटियाला। राजपुरा रोड ट्रक यूनियन पटियाला, SST नगर के बगल में। ठीक है, पटियाला में? जी पटियाला में, और कबाड़ी मार्केट के पास, ट्रैक्टर मार्केट हाँ हाँ। के पास। तो सर एक मैंने यहाँ देखा, यहाँ ना डॉग कैट सभी आके बैठे सर रहते हैं, और ये माहौल एकदम बढ़िया सा माहौल ऐसा नेचुरली माहौल है हमारे यहाँ। यहाँ डॉग, ये बिल्लियाँ छोटी छोटी यहीं पर हुई, यहीं पे दूध पिलाते, कोई भी ड्राइवर भाई आ जाता है दूध पिला देता है, कोई परोठे खिला देता है, यहीं की यहीं रहेगी। अच्छा, किसी को कुछ कहती कुछ नहीं कहती ना, किसी यहाँ तक काउंटर पे कभी नहीं चढ़ती।
अगर उनको भूख लगेगी तो यहाँ आके इशारा करेंगे, कोई ना कोई दूध पिला देगा। ऐसा है। अच्छा, कभी भी काउंटर पे या किसी चीज में कोई चीज पे नुकसान नहीं है, टच नहीं करती है? टच नहीं करती, ऐसे बैठे रहेंगी या बाहर। हाँ, ये देखिए अभी भी थोड़ी देर पहले कर यहीं रहा बैठी थी। देखिए कस्टमर भी आने शुरू हो गए। बैठो जी। ये देखिए अभी आएंगे और चाय के ऑर्डर तो साथ के साथ शुरू हो गए। और साथ में ये सर आपका कोई फ़ोन नंबर भी है? जी सर, हाँ जी, नंबर लिख लीजिए 7355 738399। ये मेरा पर्सनल नंबर है। एक बार दोबारा बोलो। 7355 738399। ठीक है जी। तो आप मतलब किसी को अगर ना मिले तो इनसे फ़ोन जी, करके भी कांटेक्ट करके, है ना जी? ठीक है। ये देखिए साथ के साथ कस्टमर भी चल। देखिए पराठों का शुरू हो गया, तो मैं दिखाता हूँ साइड से पराठे भी आपको। ये अभी शुरू ही हो गए, तो अभी इसमें ये बिना प्याज वगैरह के बना रहे हैं? सर इस टाइम तो अभी कस्टमर अभी स्टार्टिंग में डाले नहीं है, कोई प्याज वाला भी पसंद करता है, कोई वैसे भी खा लेता है, सब चल जाते हैं। ठीक है ठीक है ठीक। और साइज़ भी यार बड़ा बढ़िया है। मैं उस साइड से ही दिखाता हूँ पराठा। अभी इसे में ना प्याज वगैरह भी नहीं डाले और कस्टमर आना शुरू हो गया है। इसको कहते हैं यहाँ की क्रेज, वो कहते हैं हमें बिना उसके ही बना दो। तो ये देखिए जी, और पराठे का साइज़ देखिए एकदम बढ़िया। तो सर ये ऑयल कौन सा लगाते हैं आप? ऑयल सब किंग होता है, रिफाइंड हमारे पास है। अच्छा, रिफाइंड होता है। ठीक है ठीक है, एकदम क्लियर ऑयल है, बहुत ही बढ़िया। और चाय तो साथ के साथ बनती रहती है इनके पास। अरे वाह यार, ये देखिए जी पराठा और पराठे का साइज़। और अच्छा, आपकी सब्जी कौन सी है बनाई? सर हमारे यहाँ राजमा बना है। अच्छा दिखाना सर। अरे वाह जी वाह, क्या बात है। तो ये रोज राजमा होते हैं या कभी? सर अलग अलग चेंज होगी, कभी दाल बनती है, कभी राजमा हो गया, अच्छा। कभी काले छोले हो गए, अच्छा। कभी सूखी सब्जी बन जाती है। और अगर किसी को दही मक्खन चाहिए हो? तो दही मक्खन सर वो दुकान है, दूसरी दुकान से वहाँ से प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, वहाँ से ले आते हैं। ठीक है। ये देखिए जी एकदम फुले फुले, और कस्टमर भी आना शुरू हो गया इनके पास। ये देखिए चाय के ऑर्डर तो एकदम साथ के साथ चलते रहते हैं। ये देखिए पराठा और फुले फुले पराठे ना। ये देखिए साथ के साथ इनकी चाय और ये पराठा। अरे वाह, एकदम बढ़िया पराठा, क्या बात है ना? शानदार पराठा, देखने में आ रहा है ना मुंह में पानी। ऐसे पराठे ना, ठीक है ये जगह थोड़ी सी साइड में है, ठीक है। आपको बढ़िया अगर रेस्टोरेंट में खाना है तो ऐसा टेस्ट तो नहीं मिलेगा, खैर ना ही ऐसी शक्ल मिलेगी। ये जो पुराने स्टाइल से लोग बनाते हैं ना, उनका टेस्ट अलग ही होता है। ये देखिए जी दूसरा आ गया पराठा। सबसे बड़ी बात, 20 रुपए में इतने बड़े साइज का पराठा, और लोग ना 30 रुपए का देते हैं और साइज भी छोटा होता है। एकदम रड़े हुए पराठे मिलेंगे आपको, मज़ेदार। आज राजमा है, कभी दाल होती है, कभी छोले होते हैं, इनके पास सब्जी होती है और अचार और चटनी वो तो मिलेगी। अच्छा, ये प्लेट लगाने लगे। अरे वाह जी वाह, ये देखिए ये इस तरह। ओके जी, ये दिखाना सर। अच्छा, ये हो गई थाली रेडी, ठीक है। साथ अभी आने शुरू हो गए हैं, एकदम बढ़िया सा माहौल बन गया यहाँ पे, जैसे पुराने ना टाइम में था वही स्टाइल रखा हुआ है इन्होंने। और कोई मतलब हाई फाई खाना है तो खैर आपको किसी रेस्टोरेंट में जाना पड़ेगा, पर यहाँ की वाइब ना एक अलग ही है और बहुत ही मज़ेदार। और सबसे बड़ी बात, पराठे आपको बड़े अच्छे मिलेंगे, एकदम सही। और देखिए साथ के साथ ऑर्डर चलते जा रहे हैं। जब से मैं आया हूँ ना तब कोई नहीं था, और आते ही देखिए इनके पास कस्टमर आने शुरू हो गए। और मैं सुबह के टाइम आया था, और बड़े प्यार से बड़े अच्छे ढंग से चीज़ बनाते हैं। ये देखिए, वाह जी वाह। तो ये देखिए साथ के साथ, तो अभी जो धनिया वगैरह डालते हैं तो वो भी मैं दिखाता हूँ। सत श्री अकाल बाबा जी। बाबा जी आपका नाम? हमारा नाम ही गिल बोलते हैं। अच्छा, तो आप इनसे पराठे कैसे बनाता है प्रदीप? बहुत बढ़िया बनाते हैं। और आज भी 20 रुपए में देते हैं जी? हाँ जी, वाह जी 20 वाह। रुपए में सब्जी हाँ, या दाल है, जब जो सब्जी बनाए, कड़ी है, हाँ। हर सब करते हैं यहाँ पे। जिन्हें कबाड़ी मार्केट के ये बंदे यहाँ वाले, मैं खाने आया हूँ। हाँ, और खाने। अच्छा। हाँ जी। अच्छा, ये बैठे थे। हेलो नमस्कार सर, आपका नाम? शिवराम। अच्छा, तो आप इनसे ही खाते हैं पराठे? हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, तो कैसे पराठे हैं इनके? एक नंबर जी,
कोई कमी नहीं। अच्छा, और 20 रुपए में, और साइज भी बड़ा सही है ना। हाँ घी बराबर हाँ जी, हाँ जी, थैंक यू जी। घी भी अच्छा है, हाँ जी, घी अच्छा बरतते हैं। हाँ घी भी अच्छा बरतते हैं रिफाइंड। फार्चून जो आता है, फार्चून वाला वो से बरतते हैं बढ़िया। अरे अच्छा, एक मैंने यहाँ देखा, यहाँ ना बिल्ली कुत्ते भी आते रहते हैं ना, हाँ जी हाँ। सबसे प्यारे है। हाँ, सब भाव यहाँ आके दूध पानी वगैरह पीते हैं। अच्छा भाई, इधर एक भाई बैठे थे, इनसे पूछते भाई। आने वाले हैं, बहुत फोन कर रहा है। अच्छा, आपका नाम क्या है? अच्छा, आपने इनके परोठे खाए? टेस्ट कैसे है? टेस्ट बहुत टेस्ट बढ़िया है इसका। अच्छा। आदरमान से बहुत तारीफ करता हूँ। हाँ, आप कहाँ यहीं से हो या बाहर से आए? नहीं, यहाँ ड्राइवर हूँ। यहीं पटेला में? ठीक है, ठीक है, थैंक यू जी बात करने के लिए हमसे। तो ये देखिए जी, साथ के साथ इनके पास कस्टमर चल रहा है। ये देखिए, इनके ऑर्डर भी साथ के साथ चलते रहते हैं। अगर आपने पैक करके लेके जाना है, यहाँ पैक भी करवा सकते हैं। सर, ये पैकिंग के कुछ एक्स्ट्रा होते हैं? नहीं सर, सेम रेट हुई। अच्छा, सेम होगा जी सर। ये इधर देखिए, चाय भी बॉयल। ये परांठे ना, आप जितने भी परांठे देखो एकदम फुले फुले परांठे मिलेंगे आपको। तो ये पहले आप थोड़े से बना के भी रख लेते हैं? नहीं सर। अच्छा, साथ के साथ ही? साथ के साथ बनाते हैं। अच्छा, फ्रेश बना के देते हैं? जैसे ऑर्डर आया, कोई खाने वाला आया। जी जी जी। और इस साइज़ के परांठे, और देखने में इतने बढ़िया लग रहे हैं ना। आप पैकिंग करवा के लेके जाना चाहते हैं तो वो भी लेके जा सकते हैं यहाँ से। आपके साथ परांठे चल रहे हैं, है ना शानदार? आ रहा है ना मुंह में पानी देख के? इस तरह के परांठे खाने हैं तो प्रदीप भाई के पास आ जाओ। यहाँ खाने हैं या पैक करवा के लेके जाने हैं। बहुत से लोग ना गाड़ियों में आते हैं, यहाँ से पैक करवा के लेके जाते हैं। ऐसे परांठे ना आपको कहीं नहीं मिलेंगे। और ये देखने में छोटी सी जगह लग रही है, पर इनका टेस्ट ना लोग दीवाने कर रखे हैं इन्होंने। ये देखिए, एकदम फुले फुले परांठे, है ना शानदार? आ रहा ना मुंह में पानी देख के? तो वेट किस लिए कर रहे हो? अच्छा, आपसे मतलब लोग कितने ऑर्डर पे भी बनवा लेते हैं ना? जी सर, ऑर्डर पे भी बन जाते हैं। तो- तो फोन करके ऑर्डर दे सर, 10 परोठे पैक कर दे, 5 परोठे, 2 परोठे, 4 परोठे अच्छा। पैक कर देते हैं। तो भाई गाइज, ऐसा है कि आपको एडवांस देने पड़ेंगे अगर नहीं जानते तो। ये आपके पराठे पैक कर देंगे, आप आके लेके जा सकते हैं। और साथ में सब्जी भी देते हैं? हाँ जी, सब्जी लेना हो, सब्जी अचार चटनी जो भी। अच्छा, अरे वाह जी वाह। और ये देखिए एकदम, और सबसे बड़ी बात, जितने जितने ऑर्डर आते हैं उतने उतनी बनाते हैं, बना के नहीं रखते ये। अच्छा, सेठी का है ये, अच्छा अचार होता है इनका भी। ठीक है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया जी। गाइस, अगर ना कोई पीछे से तारीफ कर रहा हो तो ना, सर क्या बता रहे थे आप अभी? मुच्छू का ढाबा सीगा अंदर पहले। अच्छा, इनके? ताए दा इनके अच्छा, इनके ताय का, ये काफी पुराने हैं। बहुत पुराने नहीं हैं। अच्छा, तो इनके टेस्ट में आपको क्या ऐसा लगता है कि? बस एक बार जेड़ा बंदा इन्हें कि एक बार ही खा गया वो इत्थे ही आएगा, दोबारा और आसे पासे नहीं खाएगा। अच्छा जी, अरे वाह, थैंक यू जी हमसे बात करने के लिए। ये देखिए, हाँ बिल्कुल जी, बिल्कुल सही बात है। ये देखिए, ऑर्डर साथ के साथ चलते जा रहे हैं इनके पास। अभी थोड़ी देर में ये धनिया और प्याज वगैरह मिक्स करेंगे तो वो दिखाता हूँ मैं। और इनके पास ना अभी टाइम ही नहीं लग रहा उसको कटिंग करने के लिए। कस्टमर साथ के साथ चल रहा है इनके पास। ये देखिए, देखिए थोड़ा थोड़ा रश लगना शुरू हो गया यहाँ पे। तो उनके पीछे जा जा के ना, ये देखिए, जाके उनके पास बैठ गया कि मुझे कुछ खाने को मिलेगा। ये प्याज वगैरह कटिंग करके ये डाल दिया, और लोगों ने इसकी वेट भी नहीं की, इसके बिना ही चलता रहा। तो ये देखिए जी, एकदम बढ़िया प्याज वगैरह डाल के एकदम शानदार। और हरी मिर्च भी डाली हुई है इसमें? अच्छा, हरी मिर्च, प्याज और धनिया। अरे वाह। तो सर फिर मुझे एक परोठा बना दीजिए, है ना? एक ही बनाना बस। ये आ गया जी मसाला, और फिलिंग भी ना इतनी बढ़िया बनाते हैं ना, ये एकदम भर भर के देते हैं, बहुत ही बढ़िया जी। ये देखिए जी, साथ के साथ पैकिंग के ऑर्डर भी चल रहे हैं। चटनी आ गई है जी? चलो
चटनी अभी लड़का आज आया नहीं इनका, थोड़ी देर में चटनी भी बन जाएगी। ये देखिए जी, एकदम बढ़िया परोठा, एकदम कड़क। आपको ना एकदम रड़े हुए परोठे मिलेंगे, शानदार। वाह जी वाह। और उधर देखिए वो डॉगी वगैरह ना कितने आने शुरू हो गए, अब टाइम हो गया है इनका। तो ये देखिए जी, और सबसे बड़ी बात ये देखिए, रिफाइंड में ना एकदम साफ सुथरा, बहुत ही शान। और भाई 2 कप चाय पके जी। ठीक ये देखिए, सिखाया जी, बस बढ़िया जी। तो ये देखिए, साथ के साथ इनके पास चाय परोठे का ऑर्डर चलते ही रहते हैं। वाह भाई बढ़िया। अरे वाह जी वाह, एकदम शानदार परोठा। अरे वाह, एकदम रड़ा हुआ गोल्डन कलर का परोठा है ना, शानदार। आ रहा है ना मुंह में पानी देख के। तो ऐसे परोठे खाने हैं तो प्रदीप जी को देख लो, इनको फ़ोन करके पैक करवाने हैं, पैक करवा के लेके जा सकते हो। यहाँ खाने तो यहाँ भी खा सकते हो। अगर आपको बिल्कुल पुराना ओल्ड वाइब चाहिए तो यहाँ भी खा सकते हैं। ये आ गया जी अपना परोठा, और उधर अचार पड़ा था, वो थोड़ा सा अचार प्रदीप जी बस 1 पीस डालना, छोटा सा अचार डालना, ज़्यादा नहीं। ये आ गई जी, और ये यहाँ के राजमा। अभी कहते हैं एक सब्जी और बन रही है, बस थोड़े से डालना जी, बस जी बस। ये रेडी हो गया जी। और आज चटनी नहीं मिली अभी, क्योंकि अब उसको बनने में टाइम लगेगा। ठीक है भाई। ये देखिए, इसका मैं टेस्ट करके बताता हूँ आपको। ये आ गया जी अपना परोठा, और ये देखिए, है ना शानदार परोठा। इतने बड़े साइज़ का परोठा, और सिर्फ 20 रुपये में। और साथ में दिया है इन्होंने अचार है, और ये है राजमा। और अभी आज कढ़ी बना रहे हैं, उसको थोड़ा टाइम लगेगा। तो मैं सुबह के टाइम आया हूँ, तो मैं ना आपको अंदर से इसकी स्टफिंग दिखाता हूँ। ये देखिए भाई, गरम बहुत ज़्यादा है परोठा। ओहो, एकदम शानदार। ये देखिए स्टफिंग देखो, है ना शानदार। तो एक लेते हैं बाइट इसकी राजमा के साथ। परोठा ना बहुत ही शानदार, और सबसे बड़ी बात इसमें ना जो मसाले डाले हैं, ये देखो, हर एक स्टफिंग ना प्रॉपर है। एक लेते हैं बाइट इनकी अचार के साथ। ये देखिए जी, एक बड़ी सी बाइट अचार के साथ। यहाँ का एटमॉस्फेयर ट्रक यूनियन वाला है, ठीक है, पर जो टेस्ट है ना वो लाजवाब है। इसके लिए अगर आप यहाँ पे खाने में आपको थोड़ी दिक्कत लगे तो आप पैक करवा के लेके जा सकते हैं। परोठा वाकई मज़ा आ जाएगा आपको खा के। भाई 20 रुपये में परोठा मिल रहा है आपको, और क्या चाहिए। तो एक बाइट अचार की, और ये देखिए, भाई एकदम शानदार परोठा। दिल कर रहा है ना परोठा खाते रहो, बहुत ही मज़ेदार। और इनके राजमा भी ना बहुत सही बनाया है इन्होंने। ओह थैंक यू जी। प्रदीप भाई कहते हैं कि परोठा के साथ चाय पियोगे ना तो उसका टेस्ट अलग आएगा। तो ये दिए जी चाय साथ में। तो ठीक है गाइस, मैं करता हूँ इसको फिनिश। तो मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में, तब तक ओके बाय, टाटा। तो एक बाइट और सबके लिए।